क्या मोमेंट है भाई, मोमेंट। अरे आई लव यू तो ठीक है, दो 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 दो। ऐसे नहीं देते, मैं ऐसे देती हूँ। कैसे? छोड़ो। ये ऐसे नहीं पागल हो। ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। तो यार ये सब देख रहा है, पागल क्या होगा? लड़की। ऐसे नहीं देते, बेस्ट फ्रेंड वाला बहुत अच्छा। ये बेस्ट फ्रेंड बनाने के लिए। हाँ, तो मैंने येलो रोज लेके आया, नहीं तो मैं तुमसे प्यार करता तो रेड कलर की रोज। मतलब तुम प्यार नहीं करती हो? नहीं, मैं प्यार करता हूँ, बेस्ट फ्रेंड वाला प्यार करती हूँ।